प्यारे बच्चों, देखो लेस चिप्स। लेस चिप्स को हिंदी में लेस चिप्स कहते हैं। ये आलू से बने कुरकुरे चिप्स हैं। ये है लेस चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो बिंगो चिप्स। बिंगो चिप्स को हिंदी में बिंगो चिप्स कहते हैं। ये अलग अलग फ्लेवर में आते हैं। ये है बिंगो चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो कुरकुरे चिप्स। कुरकुरे चिप्स को हिंदी में कुरकुरे चिप्स कहते हैं। ये मसालेदार स्नैक है। ये है कुरकुरे चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो अंकल चिप्स चिप्स। अंकल चिप्स चिप्स को हिंदी में अंकल चिप्स चिप्स कहते हैं। ये बहुत स्वादिष्ट आलू चिप्स हैं। ये है अंकल चिप्स चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो प्रिंगल्स चिप्स। प्रिंगल्स चिप्स को हिंदी में प्रिंगल्स चिप्स कहते हैं। ये डिब्बे में आने वाले चिप्स हैं। है प्रिंगल्स चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो हल्दीराम्स चिप्स चिप्स। हल्दीराम्स चिप्स चिप्स को हिंदी में हल्दीराम चिप्स चिप्स कहते हैं। ये स्वादिष्ट और क्रिस्पी होते हैं। ये है हल्दीराम चिप्स चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो बालाजी वेफर्स चिप्स। बालाजी वेफर्स चिप्स को हिंदी में बालाजी वेफर्स चिप्स कहते हैं। ये पतले और कुरकुरे चिप्स हैं। ये है बालाजी वेफर्स चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो टू यम चिप्स। टू यम चिप्स को हिंदी में टू यम चिप्स कहते हैं। ये हेल्दी स्नैक माना जाता है। ये है टू यम चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो डोरिटोस चिप्स। डोरिटोस चिप्स को हिंदी में डोरिटोस चिप्स कहते हैं। ये नाचो स्टाइल चिप्स हैं। ये है डोरिटोस चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो लेज मैक्स चिप्स। लेज मैक्स चिप्स को हिंदी में लेज मैक्स चिप्स कहते हैं। ये मोटे और ज्यादा क्रंची चिप्स हैं। लेज मैक्स चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो बिंगो टेढ़े मेढ़े चिप्स। बिंगो टेढ़े मेढ़े चिप्स को हिंदी में बिंगो टेढ़े मेढ़े चिप्स कहते हैं। ये मजेदार बिंगो शेप के स्नैक्स हैं। टेढ़े-मेढ़े चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो कुरकुरे सॉलिड मास्टी चिप्स। कुरकुरे सॉलिड मास्टी चिप्स को हिंदी में कुरकुरे सॉलिड मस्ती चिप्स कहते हैं। कुरकुरे यह मसालेदार और मस्ती स्वादिष्ट चिप्स। होते हैं। प्यारे बच्चों, देखो अंकल चिप्स स्पाइसी ट्रीट चिप्स। अंकल चिप्स स्पाइसी ट्रीट चिप्स को हिंदी में अंकल चिप्स स्पाइसी ये है ट्रीट चिप्स अंकल कहते हैं। चिप्स ये स्पाइसी तीखे ट्रीट स्वाद के चिप्स। चिप्स हैं। प्यारे बच्चों, देखो प्रिंगल्स ओरिजिनल चिप्स। प्रिंगल्स ओरिजिनल चिप्स को हिंदी में प्रिंगल्स ओरिजिनल चिप्स ये है कहते हैं। Pringles ये क्लासिक Original फ्लेवर चिप्स। चिप्स हैं। प्यारे बच्चों, देखो डोरिटोस नाचो चीज चिप्स। डोरिटोस नाचो चीज चिप्स को हिंदी में डोरिटोस नाचो चीज चिप्स कहते ये हैं। है ये चीज Doritos फ्लेवर के Nacho चिप्स हैं। चीज चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो लेस क्रीम अनियन चिप्स। लेस क्रीम अनियन चिप्स को हिंदी में लेस क्रीम एंड अनियन चिप्स कहते हैं। ये क्रीमी ये है स्वाद Lay's के चिप्स cream हैं। and onion chips। प्यारे बच्चों, देखो बिंगो मैड एंगल्स चिप्स। बिंगो मैड एंगल्स चिप्स को हिंदी में बिंगो मैड एंगल्स चिप्स कहते हैं। ये त्रिकोण ये है आकार के Bingo चिप्स हैं। Mad Angles chips। प्यारे बच्चों, देखो टू यम मल्टीग्रेन चिप्स। टू यम मल्टीग्रेन चिप्स को हिंदी में टू यम मल्टीग्रेन चिप्स कहते हैं। ये हेल्दी Two और हल्के होते Yum हैं। multigrain chips। प्यारे बच्चों, देखो हल्दीराम्स आलू भुजिया चिप्स। हल्दीराम्स आलू भुजिया चिप्स को हिंदी में हल्दीराम आलू भुजिया चिप्स कहते हैं। ये है मसालेदार हल्दीराम स्वाद देते हैं। आलू भुजिया चिप्स। प्यारे बच्चों, देखो बालाजी मसाला मास्टी चिप्स। बालाजी मसाला मास्टी चिप्स को हिंदी में बालाजी मसाला मस्ती चिप्स कहते हैं। ये चटपटे स्वाद ये के है चिप्स हैं। बालाजी मसाला मस्ती चिप्स। बच्चों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।